माँ के बाद बेटी से ये सब कोई नहीं पूछता। माँ है तो कहती है तुझे कितने दिन हो गए, कब आएगी तू। माँ है तो कहती है तू ठीक तो है ना, देख मुझसे झूठ मत बोलना। माँ है तो कहती है इस बार दामाद को मेरी तरफ से कपड़े दिला देना। माँ है तो कहती है खाया ही कहाँ तूने, ले थोड़ा सा खीर चख ले। माँ है तो कहती है थोड़ा बन संवर लिया कर, अभी कौन सी बुढ़ी हो गई है तू। माँ है तो कहती है बस इतने ही दिन रहेगी, थोड़े दिन और रुक जा, फिर पता नहीं कब आएगी तू। माँ है तो अधिकार का एहसास है, माँ है तो सब कुछ है, माँ नहीं तो कुछ भी नहीं।